इधर आ। सर ऐसे कैसे बोल रहे हो? तो और क्या बोलूं बेटा, तुमसे अच्छा तो गधा भी है जो मेहनत करके कुछ पैसे लेके जाता है। आ रहे हो यहाँ पे, वजन उठा लिया, रेपिटेशन सही नहीं है, फॉर्म सही नहीं है, खाली वजन तो गधा उठाता है। मेहनत करने आते हो तुम लोग यहाँ पे, वजन उठा लिया, रेपिटेशन का पता नहीं है, फॉर्म का पता नहीं है, लगे पड़े हो इंस्टाग्राम के चक्कर में। अच्छे से वर्कआउट करो ना, तभी मजा आएगा। गधे और घोड़े में यही तो फर्क होता है। गधा भी मजदूरी करता है, घोड़ा मेहनत करता है, मूर्ख प्राणी। सर ऐसे इतनी बेइज्जती मत मैं तुम्हारी इतनी बेइज्जती करूंगा कि कल को तुम ऐसी फॉर्म में लगाओगे भी ना तो तुम शीशे में देखो तुम्हें गधा नजर आएगा। ये बात भी सही है कि यार मैं गधा बन रहा हूँ, इसलिए करना पड़ेगा। क्योंकि गुरु के पास जब लास्ट में साम दाम दंड भेद सब अपनाने पड़ते हैं। क्या बनना है, गधा या घोड़ा? हाँ फिर ठीक है, तो आगे से ध्यान रखना।